हेलो दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo Y400 की। अगर आपके फ़ोन में वॉल्यूम कम हो गई है या आपके फ़ोन में साउंड प्रॉपर नहीं आ रहा है या आपका फ़ोन में जो पानी चला जाए तो उसकी वजह से आपका फ़ोन वर्क नहीं कर रहा है, तो मैं आपको कुछ सेटिंग्स और टिप्स बताऊंगा जिसे आप फॉलो करके आप अपने Vivo Y400 के फ़ोन के स्पीकर्स को क्लियर कर सकते हो और आप अपने साउंड को इम्प्रूव कर सकते हो। तो दोस्तों, बस इन सब के लिए आप वीडियो के एंड तक जरूर बने रहना। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप चेक कर लेना कि आपका जो वॉल्यूम है ये यहाँ से मैक्स पे है कि नहीं। अगर यहाँ पे मैक्स पे ना हो तो आप यहाँ से एरो का निशान देखेंगे, इस एरो के निशान पे जाएंगे और यहाँ से आप जितने भी ऑप्शंस है इसको यहाँ से ऑन कर लेंगे। जैसे कि डिफ़ॉल्ट अगर अलार्म का सेक्शन लो पे है तो यहाँ से ऑन कर लेंगे। अगर इसमें फाइल्स या नोटिफिकेशन का साउंड कम है तो यहाँ से ऑन कर लेंगे। मैक को अगर वॉल्यूम या मीडिया जैसे यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम की जो वॉल्यूम होती है यहाँ से कंट्रोल होती है। अगर यहाँ से अगर ये साउंड अगर कम हो तो उसके वजह से भी आपके फ़ोन में प्रॉपर आवाज़ नहीं आएगी। इसके बाद आप रिंगटोन की भी वॉल्यूम यहाँ से चेक कर सकते हो। इन सब को ऑन करने के बाद आप यहाँ से सेटिंग के सेक्शन में जाओगे। सेटिंग के सेक्शन में जाने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन मोड। तो यहाँ से आप इन सब को वाइब्रेट ऑन रिंग्स को ऑन कर लेना, इनकमिंग को वाइब्रेट द रिंग्स को ऑन कर लेना। इसके बाद साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट का ऑप्शन देखोगे, इसमें जाना है और इसमें जाने के बाद आप यहाँ से सुपर ऑडियो को यहाँ से ऑन कर सुपर ऑडियो में जाना है और इसमें से यहाँ पे स्मार्ट पे क्लिक कर लेना। स्मार्ट पे क्लिक करने से ये है कि आपके जितने भी वॉल्यूम्स होंगे, म्यूज़िक के साउंड्स होंगे, वो एकदम स्मूथ और क्लियर आएंगे। और इसके बाद आप यहाँ से एक यूट्यूब पे एक वीडियो प्ले करनी होगी। बाय द वे, आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट पानी में चला जाए या आपके फ़ोन में डस्ट चला जाए तो इस वीडियो को प्ले करने से आपके फ़ोन में जैसे कि साउंड इम्प्रूव का आप ऑप्शन डालोगे तो आप यहाँ पे ये इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा, ऐड चलेगा। इसके बाद आप उसको प्ले कर सकते हो। 4 घंटे काम और 15,000 कमा के करनी है। स्पीकर क्लियर साउंड तो उसको यहाँ से प्ले कर लेना। आप इसे प्ले करोगे तो आपके फ़ोन में जितनी भी डस्ट होगी वो सब क्लियर हो जाएगी और आपके फ़ोन एकदम स्मूथ चलेगा और आपके फ़ोन की जो वॉल्यूम्स है वो इंक्रीज़ हो जाएगी। तो दोस्तों, बस इस प्रकार आप अपने Vivo Y400 के वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो पे। थैंक यू फॉर वॉचिंग। धन्यवाद।